હેલો વિદ્યાર્થી મિત્રો એજ્યુકટેકનો ચેનલમાં આપનું સ્વાગત છે આજે આપણે શીખીશું ધોરણ આઠ વિશે હિન્દીની સ્વાધ્યન પોથીનો પાઠ બે ઈદગાહ પાઠ બેના સ્વાધ્યન પોથીના તમામ પ્રશ્નોના જવાબની અહીં આપણે સમજ મેળવીશું આ વિડીયોનો હેતુ વિદ્યાર્થીઓ માત્ર સરળતાથી સમજીને લખી શકે તે માટેનો છે તેથી વિદ્યાર્થી મિત્રો દરેક પ્રશ્નોના જવાબ વિડીયોમાંથી જોઈને લખવાને બદલે તમારા વિચારો મુજબ જવાબ લખવા પણ જરૂરી છે તો ચાલો શીખીએ પાઠ બે ઈદગાહ सौ प्रथम प्रश्न नंबर एक सही विकल्प चुनकर चौरस में सही का निशान कीजिए एक किसने बुलाया था इस निगोड़ी ईद को यह वाक्य कौन बोलता है तेना चार ऑप्शन आपेला है मोहसिन हामिद अमीना के सम्मी साचो जवाब थ से सी अमीना बोले है सवाल नंबर बे हामिद ने चिमटे के कितने पैसे दिए तेना चार ऑप्शन है जवाब से तीन पैसे दिए त्रण जब्द शब्द का समानार्थी है चार ऑप्शन है शक्ति धैर्य हिम्मत ताकत साचो जवाब थ धैर्य चार किस चीज ने सबको मोहित कर लिया था वकील चिमटा खंजरी के सिपाही साचो जवाब थ बी चिमटा सवाल नंबर पाँच नमाज पढ़ने की जगह को क्या कहा जाता है ईदगाह रोजा सिजदा के सबिल साचो जवाब थ ए ईदगाह सवाल नंबर छः रोजे कितने दिन के होते हैं पच्चीस बत्तीस दस के तीस जवाब थसे डी तीस दिन के होते हैं सात सही वर्तनी पहचानिए साचो जवाब थ बुद्ध आठ चारे की सामग्री जो पानी में सान कर पशुओं को खिलाई जाती है गेहूँ सानी गुड़ के बाजार जवाब थ बी सानी नव सुरलोक सिधारना मुहावरे का अर्थ पहचानिए साचो जवाब थशे मृत्यु होना दस पानी पीने की जगह को क्या कहते हैं जगत सबील सानी के ईदगाह जवाब थसे बी सबील कहते हैं प्रश्न नंबर बे प्रश्नों के उत्तर लिखिए एक ईद का त्यौहार कब आता है जवाब में लिखी शिकाय ईद का त्यौहार रमजान के पूरे तीस रोजों के बाद आता है ईदगाह जाते बच्चों ने रास्ते में क्या क्या देखा ईदगाह जाते बच्चों ने रास्ते में बड़ी बड़ी इमारतें अदालत कॉलेज कलाघर मिठाइयों की दुकानें देखीं त्रौ हामिद का दिल क्यों बैठ गया हामिद के पास सिर्फ तीन पैसे थे और दुकानदार ने चिमटे की कीमत छः पैसे बताई थी इसलिए हामिद का दिल बैठ गया चार हामिद का चिमटा क्या क्या बन सकता था हामिद का चिमटा बंदूक मंजरी फकीरों का चिमटा और मंजे हुए सिपाही के बहादुर चिमटे जैसा बन सकता था पाँच हामिद के पिता की मृत्यु कैसे हुई हामिद के पिता हैजे की भेंट चढ़ गए थे छ हामिद लोहे की दुकान पर क्यों रुक गया हामिद लोहे की दुकान पर इसीलिए रुक गया क्योंकि उसे अपनी दादी के लिए चिमटा खरीदना था ताकि उनके हाथ रोटियां सेकते समय न जले सात लोहे की पांच वस्तु के नाम लिखिए लोहे की पांच वस्तुएं है चिमटा कुलाड़ी हथोड़ा ताला और कील तमें आपेली पाँच वस्तु सिवाय अन्य वस्तु नाम पर लिखी सको छो प्रश्न नंबर त्रन प्रश्नों के उत्तर लिखिए एक बच्चे क्यों खुश थे बच्चे इसीलिए खुश थे क्योंकि ईद का दिन था और वे ईदगाह जा रहे थे उनके पास पैसे थे जिससे वे मेले में खिलौने मिठाइयाँ आदि खरीद सकते थे बे, हामिद ने चिमटा ही क्यों खरीदा क्योंकि हामिद ने सोचा कि चिमटा होने पर उसकी दादी अमीना के हाथ रोटियां बनाते समय नहीं जलेगी और घर में एक काम की चीज भी हो जाएगी ऐसा सोचकर हामिद ने और कोई चीज़ न खरीदकर चिमटा खरीदा तरण हामिद के चिमटे का क्या प्रभाव पड़ा हामिद के चिमटे का उसके दोस्तों और दादी पर गहरा असर पड़ा पहले तो दोस्त उसका मजाक उड़ाते हैं लेकिन जब वे चिमटे का काम समझते हैं तो चुप हो जाते हैं दादी भी भावुक हो जाती है और हामिद की समझदारी और प्यार से बहुत खुश होती है चार अमीना ने हामिद को दुआएँ क्यों दी क्योंकि हामिद ने अपने लिए खिलौने या मिठाई न लेकर चिमटा खरीदा ताकि रोटियां सेकते समय दादी के हाथ न जले हामिद की समझदारी और प्यार से अमीना बहुत भावुक हो गई और उसे ढेर सारी दुआएं दी पाँच गांव में हलचल क्यों मची थी गांव में हलचल इसीलिए मची थी क्योंकि ईद का दिन था और सभी लोग ईदगाह जाने की तैयारी कर रहे थे और मेले का उत्सव था छः नूरे के वकील का अंत कैसे हुआ नूरे का वकील मिट्टी का बना था खेलते समय वह गिर गया और टूट कर बिखर गया उसका सिर हाथ और पाँव सब अलग हो गए इस तरह नूरे के वकील का अंत हो गया साथ की अमिना की आंखों में आंसू क्यों आ गए अमीना की आंखों में आंसू इसीलिए आ गए क्योंकि हामिद ने अपने लिए खिलौने या मिठाई न लेकर उसके लिए चिमटा खरीदा था हामिद का यह प्यार और सोच देखकर अमीना भावुक हो गई और उसकी आंखों में आंसू आ गए प्रश्न नंबर चार निम्नलिखित वाक्य कौन किसे कहते हैं लिखिए एक तो यह चिमटा कोई खिलौना है आपेलू वाक्य महमूद हामिद से कहता है बे मेरी खंजरी से बदलोगे यह वाक्य सम्मी हामिद से कहता है तरण मैंने मोल लिया है यह वाक्य हामिद अपनी दादी अमीना से कहता है चार यह चिमटा कहाँ से लाया यह वाक्य हामिद की दादी अमीना हामिद से पूछती है पाँच यह चिमटा क्यों लाया बुद्ध यह वाक्य मोहसिन हामिद से कहता है प्रश्न नंबर पाँच आपने देखे हुए मेले के बारे में लिखिए मैंने पिछले साल अपने गांव में लगने वाला दशहरे का मेला देखा मेला बहुत बड़ा और रंग बिरंगा था वहाँ तरह तरह की दुकानें लगी थी खिलौनों मिठाइयाँ कपड़ों और झूलों की बच्चे झूलों और झूले वाले जैसे जंपिंग झूला चक्की वाला झूला पर खूब मज़े कर रहे थे આવી રીતે તમે જોયેલા કોઈપણ મેળા વિશે તમારે લખવાનું છે પ્રશ્ન નંબર છ ઇસ ઇકાઈ મેં વાલે વાક્ય લીખીએ એટલે કે આ પાઠની અંદર આવતા મુહાવરાવાળા વાક્ય શોધીને લખવાના છે તો વાક્ય લખી શકાય જેબો મેં કુબેર કા ધન ભરા પડા અમીના કા દિલ કચોટ રહા હૈ હી બેડા પાર લગાય હામિદ કે પેરો મેં જૈસે પર લગ ગયે नमाज खत्म हो गई लोग आपस में गले मिल रहे हैं हामिद का दिल बैठ गया तुम्हारा चिमटा कितना भी जोर लगाए मेरे चिमटे का बाल भी बांका न कर सके मियाँ भिस्ती नीचे आए और सुरलोक सिधार गए अमीना ने छाती पीट ली आवि रीते तुम्हें मुहावरा वाला वाक्य शोधी अन्य लखो प्रश्न नंबर सात समानार्थी शब्द लिख कर वाक्य में प्रयोग कीजिए एक शीतल तो ठंडा गर्मी में शीतल जल पीने से बहुत राहत मिलती है ब प्रसन्न तो खुश परीक्षा में अच्छे अंक आने पर वह बहुत प्रसन्न था त्रण निगोड़ी तो अभागी वाक्य बना भी शिकायत उस निगोड़ी बिल्ली ने सारा दूध गिरा दिया चार स्नेह तो प्रेम माँ का अपने बच्चों के प्रति स्नेह अतुलनीय होता है पाँच अंधकार तो अंधेरा બિજલી જાને કે બાદ ચારો ઓર અંધકાર છા ગયા પ્રશ્ન નંબર આઠ નિમ્નલિખિત કહાની કોને શબ્દો મેં પૂર્ણ કીજે અહીંયા એક વાર્તા આપેલી છે જે અધૂરી છે તે તમારે તમારા શબ્દોમાં એટલે કે તમારા વિચારો મુજબ પૂર્ણ કરવાની છે હું વાર્તાને પૂર્ણ કરું છું એ નમૂનારૂપ છે તમે તમારી જાતે વાર્તા પૂર્ણ કરશો एक दिन चिराग अपने मित्र के साथ शहर में घूमने जाता है यहाँ जाकर उसने देखा कि यहाँ तो बड़ी बड़ी इमारतें हैं ढेर सारी गाड़ियाँ सड़क पर दौड़ रही है इतनी भीड़ तो उसने पहली बार ही देखी थी उसका एक साथी परेश शहर से परिचित था वह उसे पहले शहर के बाज़ार में ले गया वहाँ जाकर चिराग तो आश्चर्यचकित रह गया आव तुम्हारे आपेली वार्ता पूर्ण करवानी है त्यार प्रश्न नंबर नौ परिच्छेद को पढ़कर नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर लिखिए અહીં આપેલો ફકરો વાંચવાનો છે સમજવાનો છે તેના આધારે નીચે આપેલા પ્રશ્નોના જવાબ લખવાના છે એક પોંગલ કા પર્વ કાં મનાયા જાતા હૈ તેના માટે ચાર ઓપ્શન આપેલા છે સાચો જવાબ થશે સી દક્ષિણ ભારત મેં મનાયા જાતા હૈ બે પોંગલ પર્વ કે લીએ કોણસા વિધાન ગલત હૈ તેના માટે ચાર ઓપ્શન આપેલા છે તો આપણે ખોટું વિધાન શોધવાનું છે ખોટું વિધાન થશે ઈસ દિન ચંદ્ર કી અર્ચના કી જાતી હૈ ત્રણ પરિચ્છેદ કા ઉચિત શીર્ષક સુનીએ આપેલા ફકરાનું યોગ્ય શીર્ષક લખી શકાય પોંગલકા મહત્ત્વ ચાર સમાનાર્થી શબ્દ કી ગલત જોડ પહેચાનીએ અહીંયા ચાર જોડી આપેલી છે તેમાંથી ખોટી જોડી શોધવાની છે લખી શકાય ડી દેવતા તો દાનવ પ્રશ્ન નંબર પાંચ ઉત્તર તો દક્ષિણ અવસર તો તેના માટે ચાર ઓપ્શન છે સાચો જવાબ થશે સી અવસર તો આફત प्रश्न नंबर दस विलोम शब्द देखकर उनका वाक्य में प्रयोग कीजिए प्रभात तो संध्या प्रभात का समय बहुत सुहावना होता है जबकि संध्या के समय आकाश में तारे दिखाई देते हैं बे शीतल तो उष्ण गर्मियों में ठंडी हवा शीतल लगती है लेकिन रेगिस्तान में हवा बहुत उष्ण होती है तरण संभव तो असंभव कूड़ी मेहनत से कुछ भी संभव है लेकिन बिना प्रयास के सब कुछ असंभव लगता है चार नफ़रत तो प्यार अथवा मोहब्बत हमें किसी से नफरत नहीं करनी चाहिए बल्कि सभी से प्यार करना चाहिए पाँच नासमझ तो समझदार एक नासमझ व्यक्ति अक्सर गलतियां करता है जबकि एक समझदार व्यक्ति सोच समझ कर काम करता है प्रश्न नंबर अग्ह ऐसा क्यों कहा होगा एक किसने बुलाया था इस निगोड़ी ईद को यह शब्द अमीन कहती है क्योंकि ईद के त्यौहार पर लोग बच्चों के नए नए कपड़े नए नए खिलौने और मिठाइयाँ देते हैं लेकिन अमीना के पास हामिद को देने के लिए कुछ भी नहीं था इसीलिए वह कहती है कि इस निगोड़ी ईद को किसने बुलाया होगा बे मानो भ्रातृत्व का एक सूत्र समस्त आत्माओं को एक कड़ी में पिरोए हुए है ईद की नमाज पढ़ने आए रोज़ेदारों की एक के पीछे एक पंक्तियाँ लगी हुई है यहाँ कोई धन और पद नहीं देखता हजारों सर एक साथ सजदे में झुक जाते हैं फिर सब एक साथ खड़े हो जाते हैं मानो भ्रातृत्व का एक सूत्र समस्त आत्माओं को एक कड़ी में पिरोए हुए हैं तरण सम्मी ने कहा मेरी खंजरी से बदलोगे दो आने की है हामिद ने जब अपने चिमटे के बारे में कहा कि चिमटे को कंधे पर रखो तो बंदूक बन जाती है हाथ में रखो तो फकीर का चिमटा बन जाता है और कभी कभी मंजीरे का काम भी करता है यह बातें सुनकर सभी को चिमटा अच्छा लगा और वह हामिद को कहते हैं कि क्या तुम मुझे अपना चिमटा मेरी खंजरी से बदलोगे चार उनकी अपनी जेबों में कुबेर का धन भरा हुआ है हामिद के साथ जो बच्चे थे मोहम्मद समी, मोहसिन नूरे सबके पास दस पैसे से ज़्यादा पैसे थे इसीलिए यहाँ पर लेखक कहना चाहते हैं कि सभी के पास अपने अपने जेब में कुबेर का धन भरा हुआ था પ્રશ્ન નંબર બાર મેરા પ્રિય ત્યોહાર ઇસ વિષય પર નિબંધ લીખીએ ભારત ત્યોહારો કા દેશ હૈ ભારતમાં હોલી દિવાળી રક્ષાબંધન ઈદ જન્માષ્ટમી આદિ કઈ મહાપર્વ મનાય હે પરંતુ એન સભી મેં મુજે સબસે દિવાળી કા તાર બહુ પ્રિય હૈ રીતે તમે દિવાળીના તહેવાર વિશે નિબંધ લખી શકો છો વિદ્યાર્થી મિત્રો તમને જો કોઈ બીજો તહેવાર ગમતો હોય નવરાત્રિ હોળી ઉત્તરાયણ તો તમે તેના વિશે પણ લખી શકો છો તમારા કોઈ પણ પ્રિય તહેવાર વિશે અહીંયા નોંધ લખી શકો છો મેં અહીંયા દિવાળી વિશે નોંધ લખી છે તમે તમને મનગમતા પ્રિય તહેવાર વિશે લખશો અહીં આપણા પાઠ બે ના પ્રશ્નોના જવાબ પૂર્ણ થાય છે વિદ્યાર્થી મિત્રો ધોરણ 8 ના હિન્દી વિષયની સોધન પોથીના તમામ પાઠના પ્રશ્નોના જવાબના વિડીયો આપણી ચેનલ પર ઉપલબ્ધ છે જે તમે ધોરણ આઠ હિન્દી સ્વાધ્ય પોથી નામના પ્લેલિસ્ટમાંથી મેળવી શકો છો પ્લેલિસ્ટની લિંક વિડીયોના ડિસ્ક્રિપ્શનમાં આપેલી છે તથા જો તમારે આપેલા વિડીયોની પીડીએફની જરૂર હોય તો તે તમે આપણી એપ્લિકેશન પરથી મેળવી શકો છો એપ્લિકેશનની લિંક પણ વિડીયોના ડિસ્ક્રિપ્શનમાં આપી દીધી છે વિદ્યાર્થી મિત્રો આપેલા વિડીયોની જો જો તમારે પીડીએફની જરૂર હોય તો તમે આપણી એપ્લિકેશન સ્માર્ટ સાથી પરથી મેળવી શકશો વિદ્યાર્થી મિત્રો આપણી એપ્લિકેશન સ્માર્ટ સાથી પ્લે સ્ટોરમાં આવી ગઈ છે જેની અંદર તમે બધા વિભાગ જોઈ શકો છો તેની અંદર વિવિધ ધોરણ છે ધોરણ ઉપર ક્લિક કરતા વિવિધ વિષય ખુલશે વિષય ઉપર ક્લિક કરતાં તેની અંદર આવતા પાઠ ખુલશે તેની અંદરથી તમે પાઠ્યપુસ્તક પણ ડાઉનલોડ કરી શકો છો તેની અંદર આપેલા પાઠમાં ક્લિક કરતાં તમે પાઠની પીડીએફ સ્વાધ્યાયની પીડીએફ સ્વાધ્યયન પોથીની પીડીએફ